अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कुकिंग विद ज़ूफ़िशान। आज हम बनाएंगे चिकन बिरयानी। बहुत ही इजी रेसिपी है, बड़ी जल्दी बन जाती है। स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस किया करें, इससे आपको न्यू नोटिफिकेशंस मिलते हैं। लाइक भी करें और शेयर भी करें। हमें चाहिए 4 बड़ी प्याज, 1 किलो चिकन, 3 लेमन, 2 टमाटर लेंगे, 1 प्याली दही, 2 टेबलस्पून अदरक, 2 टेबलस्पून लहसुन, 3 टेबलस्पून हरी मिर्चें, थोड़ा सा पुदीना, 4 टेबलस्पून बिरयानी मसाला, 1 टेबलस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। 1 टेबलस्पून हम लेंगे सुर्ख मिर्चें, 1 टीस्पून हल्दी, साबित गरम मसाला में 2 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची, 2 तेज़पात, जायफल जावित्री लेंगे, 2 बादियान, 3 से 4 लौंग, 2 दालचीनी और 1 टीस्पून काली मिर्चें। आधा किलो चावल को मैंने भिगो के रख दिया था। कर लेते हैं। 2 खाने के चम्मच सिरका ऐड कर दें और 1 टीस्पून इसमें नमक ऐड करके बॉईल आने का इंतज़ार करें। बॉईल आ गया, अब इसके अंदर चावल ऐड कर देंगे और सिर्फ 3 मिनट हम चावल को यहाँ पे बॉईल करेंगे। हमने इसे 70% सिर्फ बॉईल करना है, फुल अच्छी तरह हम कुक नहीं करेंगे। ये देखें यहाँ पे ये बॉईल हो चुके हैं। चावल देख लें इजीली टूट रहा है, लेकिन अभी थोड़ा सा कच्चा है। अब पानी सारा निकाल दें, ये देखें, और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा दें। 1 कप पानी प्याज और टमाटर और ऑयल डाल के ऊपर रख दें और यहाँ पे इसको अच्छी तरह गला लें। यहाँ पे हम इजी वे में बिरयानी बना रहे हैं जो जल्दी जल्दी बन जाए, तो सबसे इजी वे यहाँ पे यही है कि हम इसे पहले अलग से कुक कर लें। ये देखें ये अच्छी तरह कुक हो चुका है यहाँ पे। अब हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे, नमक, मिर्च, हल्दी, साबित गरम मसाला अभी जाएगा और बिरयानी मसाला जो है वो एंड पे डालेंगे। अदरक भी ऐड कर दें और लहसुन भी, और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। यहाँ पे 5 मिनट कुक करने के बाद लो फ्लेम पे अब इसके अंदर दही ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे। देखें यहाँ पे मसाला रेडी है। अब इसमें चिकन ऐड कर देंगे, मिक्स करेंगे और साथ में बिरयानी मसाला ऐड कर देंगे और इसको दोबारा 1 से 2 मिनट के लिए मिक्स करेंगे। ये मिक्स हो गया। अब इसमें पानी डालेंगे 1/2 लीटर और इसे कवर करके रख देंगे। अब इसे इतना कुक करेंगे कि पानी सारा खुश्क हो जाए। मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट लग जाएंगे इसे। ये देखें यहाँ पे पानी सारा ड्राई है। अब इसे असेंबल कर लेते हैं। पहले ऑयल लगाएं, उसके बाद चिकन डाल, इसके ऊपर जो है वो टमाटर, पुदीना और नींबू काट के डाल देंगे। चावल ऐड करेंगे, दोबारा से चिकन डालेंगे, टमाटर, नींबू और पुदीना ऐड करेंगे, दोबारा से चावल डालेंगे और बचा हुआ मसाला इसके ऊपर डाल के जर्दा रंग डालेंगे और इसे दम पे रख देंगे। 5 मिनट हो गए इसे दम पे रखे हुए। लो फ्लेम पे मैंने इसे दम पे रखा था। अब इसे खोल के देखते हैं। इसे अब मिक्स कर लेंगे, हल्के हाथ से मिक्स करना है आपने। वीडियो की स्पीड जो है वो हाई होती है, इस वजह से ऐसे लग रहा होता है कि बहुत ज़्यादा चमचे इसमें हिल रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आपने इसे हल्के हाथ से मिक्स करना है। चावल जब भी आप मिक्स करें हल्के हाथ से करें, ऐसे वो टूटते नहीं हैं। इसके बाद इसे डिश आउट कर लेते हैं। चिकन बिरयानी रेडी है। आई होप आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। इसको लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, मुझे फीडबैक दें और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।